अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं गुलाम मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल GM सोलर एंड टेक। दोस्तों, ये एक मोबाइल चार्जर हमारे पास आया। ये जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये कनेक्ट और डिसकनेक्ट हो रहा है, बार बार ये मोबाइल को चार्ज नहीं कर रहा। तो इसे हम आज, ये चार्जर है, ये आपको नज़र आ रहा है और ये इसकी पोजीशन है जो आप सामने देख सकते हैं। तो इसे हम ठीक करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले इसे हम खोलते हैं, खोल के चेक करते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम आ चुका है। तो ये अब खोल लिया हमने। अभी हम इसे चेक करेंगे तो ये बज़ाहिर सारा कुछ इसका ठीक नज़र आ रहा है। एक इस AC वाले कैपेसिटर पर डाउट है हमें, इसे हम निकाल के चेक करते हैं। ये 2.2 UF है और ये 450 वोल्ट है। इसे ये हम चेक करते हैं, ये देखें 2.2 और ये इसके वोल्टेज जो है ये सामने नज़र आ रहे हैं। तो इसे हम चेंज करते हैं। ये और ले लिया हमने, इसको साफ़ करके इसके अंदर लगाते हैं और फिर चेक करते हैं कि इसका यह प्रॉब्लम दूर होता है कि नहीं। ये अच्छी तरह से लगा लेना है। इसका वो नेगेटिव पॉजिटिव देख के लगाना है। ये उल्टा लग गया तो फिर मसला बन जाएगा, सारा जाता रहेगा ये। तो ये अच्छे तरीके से इसे लगा लें और फिर सोल्ड कर लेना है। ये देख, और ये लगाने के बाद हम इसे अच्छी तरह सोल्ड करें और उम्मीद करते हैं कि ये ठीक हो जाना चाहिए। ये हम अभी इसे फिट नहीं कर रहे बॉडी के अंदर, ये सीरीज़ वाली तारें लगा के इसे चेक कर लेते हैं पहले, फिर इसे फिट करेंगे। तो ये आप मोबाइल देख रहे हैं, क्यू मोबाइल है, इसके अंदर ये लगाया तो ये देखें जी, ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये बिल्कुल ओके हो चुका है। चार्जिंग बिल्कुल ठीक कर रहा है। अभी हम इसे इसके कवर के अंदर फिट करेंगे। फिट करने के बाद फिर इसे एक दफ़ा चेक करेंगे। तो ये देखें बिल्कुल ओके हो गया है इंशाअल्लाह। ये देखें, इसे हम फिट करते हैं और फिर चेक करते हैं। दोस्तों, हम आपके लिए इतनी कीमती वीडियोस बनाते हैं, आप वीडियो को मुकम्मल देखा करें। अगर दोस्तों हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके और आप फ़ायदा उठा सकें। ये इसे अभी फिट दोबारा फिर चेक कर रहे हैं। ये देखें, और अल्हम्दुलिल्लाह ये देखें बिल्कुल ठीक हो चुका है चार्जर। तो ये थोड़ी सी मेहनत और बिल्कुल मामूली ख़र्चा किया तो ये बिल्कुल ठीक हो गया। अगर नया लेना पड़े तो आप जानते हैं कि अब हर चीज़ की कीमतें आसमानों को छू रही हैं। तो ये चार्जर भी बहुत महंगे हो चुके हैं। ये जो 80 रुपये का या 100 रुपये का आता था, अब 250-300 रुपये का ये चार्जर आता है।